स्क्रीन दिखाई दे रहा है सबको? यस सर। बोलो। यस सर। अच्छा ठीक है, ठीक है। यस सर। ठीक है, दिख रहा है तो अच्छी बात है। और थोड़ा बड़ा कर देते हैं इसको। देखो जो तुम लोग का पेपर फोर है, वो पेपर फोर हम शुरू कर रहे हैं, डिफरेंशियल इक्वेशन है। ठीक है, पहले इसका जो फर्स्ट लाइन है, डेफिनेशन है, वो जल्दी से लिख लो। और अपना मोबाइल का तुम लोग कैमरा भी बंद कर दो और ऑडियो भी बंद कर दो। एन इक्वेशन इन्वॉल्विंग द डिपेंडेंट वेरिएबल एंड इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड ऑल्सो द डेरिवेटिव ऑफ द डिपेंडेंट वेरिएबल इज नोन एज अ डिफरेंशियल इक्वेशन। यानी एक डिपेंडेंट वेरिएबल होगा, एक इंडिपेंडेंट होगा और एक डेरिवेटिव होगा डिपेंडेंट का विद रिस्पेक्ट टू इंडिपेंडेंट, तभी हम उस इक्वेशन को कहेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन। और इसका फिर एग्जांपल, ये तीन लाइन इधर छोड़ दो, एग्जांपल देखो। लेट y इज इक्वल टू mx + m² बी एन इक्वेशन कंटेनिंग x एंड y एंड व्हेन आर्बिट्ररी कांस्टेंट m, डिफरेंशिएटिंग इट विद रिस्पेक्ट टू x वी विल गेट dx ऑफ y विल बी m * 1 + 0, यानी कि m हो गया। नाउ एलिमिनेट m बिटवीन इक्वेशंस 1 एंड 2, देन यू विल गेट y इज इक्वल टू m dx ऑफ y * x + m² में dx ऑफ y होल स्क्वायर। दिस इज अ डिफरेंशियल इक्वेशन इन्वॉल्विंग x y एंड dx ऑफ y। Here y is dependent variable, x is independent variable and we have a differential coefficient ddx of y, which is coefficient of y with respect to an independent variable x. Again another example, y is equal to a cos x plus b sin x, be an equation containing x and y and two arbitrary constants a and b. Now differentiate it with respect to x, then you will get ddx of y is equal to minus a sin x plus b cos x. Again differentiation will give you d2y by dx2 is equal to minus a cos x minus b sin x, so it is minus a cos x plus b sin x, it means it is minus y. Therefore ddx d2y by dx2 plus y is equal to 0. This is your differential equation connecting y and the second order differential coefficient d2y by dx2. So isko tum log likh lo aur kahin problem aati hai to mujhe fir pucho. Aur kari chai tha yahi ye baba किसी को अगर कुछ पूछना है, कुछ कहना है, तभी अपना माइक ऑन करो, नहीं तो अपना माइक स्पीकर सब बंद रखो, कैमरा बंद रखो, नहीं तो ठीक से ना दिखाई देगा ना सुनाई देगा। और लिख लेने के बाद बोल देना कि सर हो गया, ऐसा कुछ बता देना मुझे।
और अगर सलाह भी पढ़ भी करता हो गया सर। हाँ सुमन कुमार, क्या पूछना है बोलो सुमन। पीछे कीजिए ना, उठा ऊपर तो कर दिए, नीचे डाउन पेज दिख रहा है। कैराम रोग डॉक्टर पर कहाँ है? कितना दिन हो रहा है कैराम रोग डॉक्टर? वो भी लेके क्यों इस महीना हो कंप्लीटेड सर। ठीक है, अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट पेज पर। देखो सम ऑफ द अदर एग्जांपल्स ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशंस, dy/dx sin x, dy/dy e^2x, d2y/dx2 5dy/dx 6y x2 etc. ठीक है, बाकी इसको लिखने की जरूरत नहीं है। अब देखो टाइप्स ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन, देयर आर टू टाइप्स ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशंस, ऑर्डिनरी एंड पार्शियल। ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन, देखो द डिफरेंशियल इक्वेशंस व्हिच इन्वॉल्व ओनली वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल आर कॉल्ड ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। For example, each of the following equations, dy/dx 1 plus y by 1 plus x, dy/dx x plus y by x minus y, and y is equal to x dy/dx plus dy/dx whole cube. Internet connection is unstable. केवल यहाँ पे all these three equations will involve only one independent variable, that is x. So it is an ordinary differential equation. And we are not going to study partial differential equation, it is not in your syllabus now. Next, order and degree of differential equations. Order, the order of a differential equation is the order of the highest derivative involved in its expression. So highest derivative hoga usi ko dekh ke hum order batayenge, jaise dy/dx whole square plus dy/dx whole cube plus 4x is equal to 0. Ab yahan pe jo highest order hai dy/dx hai, so this differential equation is of the first order, hence the maximum derivative of y with respect to x is dy/dx. Similarly, d2y/dx to plus 4y is equal to e to the power x. Here we have differential coefficient of second order. It is the highest order differential equation in this equation. So it is of second order. Next, 1 plus dy/dx to the whole power 3/2 is equal to d2y/dx to. Here we have d2y/dx to. So this equation is also of second order. So these are order, and next on next page we will study about degree. So
उसको भी जल्दी से लिख लो, कोई डाउट है तो पूछो. ऑल दीज आर बेसिक्स ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशंस. Completed, sir.
नेक्स्ट पेज पे आते हैं हम लोग। पोलर ऑर्डर हो गया था, अभी था डिग्री के बारे में। देखो डिग्री, द डिग्री ऑफ अ डिफरेंशियल इक्वेशन कैन बी डिफाइंड एज द डिग्री ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डिफरेंशियल कोएफिशिएंट। जो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट हाईएस्ट ऑर्डर का होगा उसका डिग्री ही कहलाएगा डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन, प्रोवाइडेड द इक्वेशन हैज बीन मेड रेशनल। रेशनल मींस फ्री फ्रॉम एनी रेडिकल्स एंड इंटीग्रल एज फार एज द डिफरेंशियल कोएफिशिएंट्स आर कंसर्न। जैसे d/dx होल स्क्वायर माइनस 5 d/dx + 6y इज इक्वल टू 0, इट इज ऑफ फर्स्ट ऑर्डर बट इट इज ऑफ सेकेंड डिग्री सिंस हाइएस्ट ऑर्डर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट इज d/dx एंड इट्स पावर इज 2। नाउ कंसीडर द डिफरेंशियल इक्वेशन, नेक्स्ट दिस वन, इसको स्क्वायर करेंगे यानी रेशनलाइज करना है, देन वी विल गेट 1 + d/dx होल स्क्वायर टू द पावर 3 इज इक्वल टू k स्क्वायर d/dx होल स्क्वायर d/dx 2 टू द होल पावर 2। अब यहाँ पे हाइएस्ट ऑर्डर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट d/dx 2, so this equation is of order 2 and it is of order 3, order 2 not order 3, kyunki highest order differential coefficient ka jo degree of power hoga wahi kehlayega degree of the differential equation. Sir, nahi samajh mein aaya, fir wapas se bata dena. Kaun bola hai? Deep Sahil sir. Ye dikh raha hai mera cursor Deep Sahil? Ha sir, dikh raha hai. Ab dekho isme jo highest order ka differential coefficient hai वो कौन सा है, d/dx 2, ठीक? हाँ सर। तो इसका जो पावर होगा यही कहलाएगा डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन, तो इसका पावर 2 है, तो ये हो जाएगा डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन। यहाँ पर हम नहीं कर सकते थे इसके पहले वाले इक्वेशन में, बिकॉज ये रेशनलाइज नहीं था, 3/2 पावर दिया था, इसको रेशनल कर देना था, तो इसको स्क्वायर करने से हमें ये मिल गया, तो इसका जो पावर 2 है ये हो जाएगा डिग्री, और d/dx 2 है तो ये हो जाएगा इसका ऑर्डर। इसी तरह से नेक्स्ट इधर एग्जांपल देखो, y = 2x d/dx + d/dx³, ये आ जाएगा फर्स्ट ऑर्डर और डिग्री 3। फिर ये नेक्स्ट सेकंड एग्जांपल में फर्स्ट ऑर्डर डिग्री 2, नेक्स्ट एग्जांपल फर्स्ट ये सेकंड ऑर्डर डिग्री 1, नेक्स्ट एग्जांपल देखो थर्ड ऑर्डर का है लेकिन डिग्री क्या हुआ 1 हो गया इसका। इसके बाद आओ देख लेते हैं फॉर्मेशन ऑफ ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशंस। जैसे एग्जांपल देखो y² = 4ax, यहाँ हमारा a को हटाना है, एक आर्बिट्री कांस्टेंट है, तो डिफरेंशिएट करेंगे तो 2y/dx = 4a, एलिमिनेट दिस a बिटवीन इक्वेशन 1 और 2, देन वी विल गेट 2y/dx / y² = 1/x, सो 2x/dx = y, यानी अब ये हमारा हो गया डिफरेंशियल इक्वेशन, फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन है। सिमिलरली अनदर एग्जांपल है, एक एग्जांपल सफिशिएंट है, तो इसको भी तुम लोग लिख लो, कोई प्रॉब्लम आता है तो पूछो मुझे।
हो गया सर। सर थोड़ा सा ऊपर नीचे कीजिए ना। थोड़ा सा और सर। हो गया सर। आप आगे सर। अरे वो लेने जाना पड़ रहा है। क्या काजू और खजूर लेने जाना है? क्या हो बहुत अकेले अकेले। Completed, sir.
कंप्लीटेड सर। ये सेकंड एग्जांपल तुम लोग अपने से कर लेना, हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं। देखो, इन जनरल इफ यू हैव एन इक्वेशन कंटेनिंग एन आर्बिट्री कांस्टेंट, देन बाय डिफरेंशिएटिंग इट एन टाइम्स वी शैल गेट एन प्लस वन इक्वेशंस। इफ यू एलिमिनेट द एन कांस्टेंट फ्रॉम द एन प्लस वन इक्वेशंस वी शैल गेट अ डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ द nth ऑर्डर। यानी इक्वेशन मिलेगा फाइव एक्स वाई डी वाई डी एक्स डी टू वाई डी एक्स टू एंड सो ऑन डी एन वाई बाई डी एक्स एन इज इक्वल टू जीरो। तो इसको भी जल्दी से लिख लो, फिर चले नेक्स्ट पेज पर। Completed, sir. इसके बाद देखो तुम लोग को देखना है सॉल्यूशन। तीन तरह का सॉल्यूशन है, जनरल, पर्टिकुलर एंड सिंगुलर सॉल्यूशन। देखो इनका केवल डेफिनेशन देख लो। जनरल सॉल्यूशन, the solution which contains a number of arbitrary independent constants equal to the order of the differential equation is called the general solution। yani ki differential equation ka jo order hai solution ke baad agar equation mein utna hi arbitrary constant hai to keh denge usko general solution ya isko complete primitive bhi kaha jata hai। fir particular solution, the solution obtained from the general solution by assigning particular values to one or more of the arbitrary constants। यानी जो आर्बिट्री कांस्टेंट है उनको एक पर्टिकुलर वैल्यू दे देंगे तो हो जाएगा पर्टिकुलर सॉल्यूशन। नेक्स्ट सिंगुलर सॉल्यूशन, समटाइम्स इट हैपेंस दैट अ सॉल्यूशन ऑफ अ डिफरेंशियल इक्वेशन कैन बी फाउंड व्हिच इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम द जनरल और द प्रिमिटिव एंड डज नॉट कंटेन एन आर्बिट्री कांस्टेंट। इसको हम लोग बोलते हैं दिस इज नोन एज सिंगुलर सॉल्यूशन। फॉर एग्जांपल y = x / dx + a / dy/dx, इसका जो जनरल सॉल्यूशन है y / x + a / m है, जहां की m एक आर्बिट्री कांस्टेंट है। एम को कोई पर्टिकुलर वैल्यू देने से हमें एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन मिल जाता है। ऑल्सो वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 4x इज अ सॉल्यूशन ऑफ 1 व्हिच डज नॉट कंटेन एनी आर्बिट्री कांस्टेंट्स, हेंस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 4x इज अ सिंगुलर सॉल्यूशन ऑफ 1। तो इसका तुम लोग सॉल्यूशन का थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉल्यूशन है ये लिख लो। इसके बाद यही फिर लास्ट कर देंगे, टाइम भी खत्म हो रहा है।